चुनावी मौसम में जुबानी जंग होना आम बात है, लेकिन कभी-कभी ये जंग सियासी सरहदें पार कर धार्मिक भावनाओं को भड़काने लगती है। आज हम बात कर रहे हैं केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के एक ऐसे बयान की, जिसने देश की राजनीति में एक नया विवाद खड़ा कर दिया है। ये पूरा मामला एक वायरल वीडियो से शुरू हुआ। इस वीडियो में कथित तौर पर एक मौलवी यानी धार्मिक नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल कर रहा था। बीजेपी और उनके समर्थकों ने तुरंत इस वीडियो पर प्रतिक्रिया दी और इसे एक राजनीतिक फतवा बताया, जिसका मकसद एक खास समुदाय को मोदी के खिलाफ भड़काना था। वीडियो के जवाब में बीजेपी के नेता गिरिराज सिंह सामने आए और एक बेहद तीखा बयान दिया। उन्होंने कहा, मौलवी के फतवे के कारण मोदी को गाली दी गई, और फिर उन्होंने वो बात कही जिसने पूरे विवाद को नया मोड़ दे दिया। गिरिराज सिंह ने कहा, मस्जिद से अगर राजनीतिक फतवा जारी होगा तो मंदिर से घंटे की आवाज आएगी। उनका यह बयान सिर्फ गाली गलौज का जवाब नहीं था, बल्कि सीधे सीधे धर्मों के बीच एक प्रतीकात्मक टकराव था। गिरिराज सिंह ने साफ संदेश दिया कि अगर एक समुदाय के पूजा स्थल से राजनीति पर टिप्पणी होगी तो दूसरा समुदाय भी अपने पूजा स्थल से इसका जवाब देगा। गिरिराज सिंह के इस बयान की विपक्ष ने कड़ी आलोचना की। उन्होंने इसे चुनावी ध्रुवीकरण की कोशिश बताया। वहीं बीजेपी ने इसे केवल एक अपमानजनक टिप्पणी का जवाब बताया। यह घटना एक बार फिर से ये सवाल उठाती है कि क्या राजनीति में धर्म का इस्तेमाल करना सही है? क्या सियासी फायदे के लिए धार्मिक संस्थानों को चुनावी अखाड़ा बनाना जायज है? आपकी इस पर क्या राय है? हमें कमेंट में बताएं। नमस्कार।